एक हरे भरे पेड़ पर रहती थी एक कोयल, जिसकी आवाज से पूरा जंगल गूंजता था। हर सुबह वो गाती कू कू और सबके चेहरे पर मुस्कान आ जाती। एक दिन बारिश थम गई, पेड़ सूखने लगे, पर कोयल ने गाना नहीं छोड़ा। लोगों ने पूछा, इतनी मुसीबत में भी तू क्यों गाती है? कोयल मुस्कुराई और बोली, क्योंकि गाना मेरा दर्द नहीं छिपाता, उसे उम्मीद में बदल देता है। कू कू, उम्मीद की धुन आज भी जंगल में गूंजती है। बारिश যে বাবা মাকে ভালোবাসে চ্যানেল সাবস্ক্রাইব করে দাও আর লাইক